अस्सलाम वालेकुम। खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, गले में ख़राश, दर्द और गले में रेशा गिरना, ये अमराज़ आजकल के मौसम में आम तौर पर पाए जाते हैं। इसकी वजूहात एलर्जी भी हो सकती है और इसके अलावा इन्फेक्शन भी इसकी वजूहात में से है। लिहाजा आज हम ऐसा मुफीद नुस्खा बताएंगे जो कि एलर्जी और इन्फेक्शन दोनों को ही ठीक कर सके। ये नहायत तकलीफ़देह और बेचैन करने वाला मर्ज़ है। इसमें खांस कर मरीज़ को सीने में दर्द भी होना शुरू हो जाता है। लिहाजा इसके लिए एक नहायत मुफीद नुस्खा जिसमें मलट्ठी 50 ग्राम, बर्ग बांसा 50 ग्राम, काकड़ा सिंगी 50 ग्राम, हल्दी 50 ग्राम, मिर्च स्याह 20 ग्राम और कस्त शीरी 50 ग्राम। इन तमाम अदविया को आप पंसार की दुकान से ख़रीद सकते हैं। इन्हें अलग अलग कूट कर बारीक पीस लें और फिर इन सब को मिलाकर सुबह दोपहर शाम बड़ों के लिए 1 चम्मच चाय वाला सुबह दोपहर शाम और बच्चों के लिए आधा चम्मच चाय वाला सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह से जो छोटे बच्चे हैं उन्हें आप इसे शहद में मिलाकर दे सकते हैं। अगर आपको शहद आसानी से खालिस मुयस्सर है तो फिर शहद को 1 कप गर्म पानी में मिलाकर ये नुस्खा मतलब जो सफ़ूफ आपको बताया है 1 चम्मच खा लें और ऊपर से ये शहद वाला शरबत गर्म पानी में शहद मिलाकर वो पी लें तो ये नहायत मुफीद साबित होगा। बिल्कुल महफूज है और हर उम्र के लिए ये नहायत मुफीद और कारआमद है। इसके साथ साथ बड़ों को चाहिए कि वो अपनी लाइफस्टाइल को ठीक करें। अगर वो स्मोकिंग करते हैं तो स्मोकिंग छोड़ दें और अगर बड़े स्मोकिंग करते हैं और बच्चों को खांसी हो चुकी है तो बड़े बच्चों वाले कमरे में स्मोकिंग ना करें। इसके अलावा मतवाज़न ग़िज़ा और प्रोटीन वाली ग़िज़ा इसके लिए नहायत मुफीद है। इसमें आप मछली का यखनी या सूप बनाकर वो भी पी सकते हैं। लिहाजा ज़रूरी है कि आप खांसी, नज़ला, ज़ुकाम के दौरान ऐसी ग़िज़ाएँ जो कि जिनमें खटास पाई जाती है उनका इस्तेमाल ना करें और अंडा, यखनी इस तरह की चीज़ों का इस्तेमाल ज़्यादा करें। अगर गले में ख़राश और दर्द है तो हमारी वीडियो जो कि सोर थ्रोट के बारे में है उसमें जो गरारे करने का तरीका बताया गया है उसे इस्तेमाल करें। गला ज़्यादा तकलीफ़ में हो तो सुबह दोपहर शाम गरारे करें। अगर तकलीफ़ कम हो तो रात को सोते वक़्त पहले बुर्श या मसवाक करें उसके बाद गरारे करें तो ये इंतहाई जल्द आप शफ़ायाब हो सकेंगे। इसी तरह से अगर आप चाहें तो इस नुस्खे का शरबत भी बना सकते हैं। इसी नुस्खे को आप पानी में डालकर उबालें और उबालने के बाद इसका जो शांदा हासिल कर लें और उस शांदे में शहद मिलाकर आप शरबत हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा छोटे बच्चों को देसी अंडे की जर्दी गर्म दूध में तेज़ गर्म दूध में डालकर उसको हल करें और बच्चों को वो खाने के लिए दे दें तो इस तरह से खांसी से महफूज तौर पर आप सेहतयाब हो सकते हैं।